अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब जो है लोग खैरियत से होंगे। जैसे ही मौसम चेंज होता है ये देखा गया है कि हमें बहुत ज़्यादा जो है ना वायरल इन्फेक्शन होने लग जाते हैं। हमारा गला ख़राब होता है, सर दर्द होता है, हमें बुखार होता है, हमें तमाम प्रॉब्लम जो आती है, इवन लोगों को नौसिया होने लग जाता है। तो आज हम इस पे डिस्कस करेंगे, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए होने वाली है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आई एम जस्ट स्टार्टिंग राइट नाउ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अज़ीम योगा। दिस इज़ मी अज़ीम, आई एम योर फिटनेस फ्रेंड। तो हम बात कर रहे थे कि मौसम के हवाले से जैसे ही मौसम चेंज होता है बहुत सारी बीमारियाँ वो हमें जो है वो लेके आ जाता है। नज़ला, ज़ुकाम, सर दर्द, बुखार, ये एक बहुत नॉर्मल चीज़ है। तो हमें क्या एक्चुअली करना चाहिए, हम डायरेक्टली उस पॉइंट पे आते हैं। एक्चुअली होता ये है कि जैसे कि अभी मौसम चेंज हो चुका है, तो अभी मौसम जो है वो ना तो आपके जो है वो टी शर्ट्स वाला मौसम है, ना वो मौसम है एसी वाला। अगर हम अपनी बॉडी को प्रॉपर कवर नहीं करते या अगर अभी भी हम एसी में हैं, एडिक्टेड हैं, तो डेफिनेटली क्या होगा, हमारे अंदर का टेम्परेचर जो होता है वो 37.5 है। जैसे ही टेम्परेचर कम होता है, उससे कम होगा तो हमारे मसल्स सिकुड़ेंगे तो हमारी इम्यूनिटी डाउन होगी और जो तमाम इस तरह के इन्फेक्शन है वो हम पे हमला कर देंगे। तो जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा, पहले तो आपको एक चीज़ क्लियर हो चुकी होगी कि हमें एक तो अपनी बॉडी को प्रॉपर कवर करना है और दूसरा जो है आप एसी को जो है वो बंद कर दें। सही हो गया। दूसरा, हम जो है नहाते हैं, आपने देखा होगा कभी भी पसीना आता है तो हमारे सबसे पहले हमारे सर से पसीना आता है। कभी भी हमें डायरेक्टली सर पे पानी नहीं डालना चाहिए। जैसे हमारे सुन्नत तरीका है, आप राइट साइड से स्टार्ट करें, देन लेफ़्ट साइड और आखिर में जो है आपने सर पे पानी बहाना हो। तो उससे क्या होता है, आपकी बॉडी का टेम्परेचर जो है वो नॉर्मल हो जाता है और एग्जैक्ट हो जाता है। ये तो वो चीज़ें थी जो हमें करनी चाहिए। ठंडा पानी भी छोड़ दें, कहीं नहीं, ठंडा पानी आपने नहीं पीना, जो रूम टेम्परेचर का पानी है वही पीना है। सेम कोई भी आप स्वीट खाते हैं वो आपने वो नहीं खानी जो आपने फ्रीज़र से निकाली बिल्कुल ठंडी हो, क्योंकि जैसे ही हम अपनी बॉडी का टेम्परेचर डिस्टर्ब करेंगे तो ये हमें जो है बैक्टीरिया है वो हम पे हमला कर देंगे। ठीक हो गया। पहले तो हमने इसका ख्याल रखना है। अब आ जाते हैं हम कि हम कौन से योगा परफॉर्म करें। बहुत ही आसान है जिससे हम जो है इन तमाम वायरल इन्फेक्शन से सेव हो सकते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा अनुलोम विलोम, जिसको अल्टरनेटिव ब्रीथिंग भी कहा जाता है, विच इज़ वेरी गुड टू नॉर्मलाइज योर टेम्परेचर। तो हमने नॉर्मली क्या करना है, हम पहले भी इसको शेयर कर चुके हैं, फिर मैं आपको गाइड कर देता हूँ। हमने नॉस्ट्रल से ही सांस को लेना है, इनहेल भी और एक्सहेल भी। टू फिंगर क्लोज की, राइट थंब जो है हमारा और हमने ये जो रिंग फिंगर है इसको यूज़ करना है। फर्स्ट हमने राइट जो है नॉस्ट्रल को क्लोज़ किया, लेफ़्ट से सांस लेंगे, लेफ़्ट को क्लोज़ किया, राइट से एक्सहेल करेंगे। फिर जिससे हमने एक्सहेल करना है उससे ही हमने इनहेल करना है। दूसरे से एक्सहेल, इसी से इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल। आप एटलीस्ट 10 टाइम्स मेरे साथ इसको परफॉर्म करें, देन विल सी। आपसे पूछूंगा कि आपको कैसा फील हो रहा है। वेरी नाइस। जिस नॉस्ट्रल से हमने इनहेल करना स्टार्ट करना है, यानी कि लेफ़्ट नॉस्ट्रल से, उसी से हमने एक्सहेल करना ख़त्म करना है। ठीक हो गया। हमारा जो लेफ़्ट नॉस्ट्रल होता है वो एक कूल एयर को हमारे अंदर स्टोर करता है और राइट वाला जो है वो हॉट एयर को। ठीक है जी। तो अगर हम अल्टरनेटिव ब्रीथिंग करते हैं तो हमारा नॉर्मल जो है, जो एक्चुअल में हमारा टेम्परेचर होना चाहिए वो हमारा हो जाता है। तो हमें ये परफॉर्म करना चाहिए। सेकंड जो हम परफॉर्म करने वाले हैं वो है जी भस्त्रिका प्राणायाम, जिसको ब्रेथ ऑफ फायर भी कहा जाता है। जैसे ही मौसम सर्दियों में चेंज होता है, ठंड की वजह से जो जो प्रॉब्लम हमें आती हैं वो तमाम से हमें जो है छुटकारा मिल जाएगा। तो अब हम वो परफॉर्म करते हैं। तो हमने करना क्या है, हम अपने दोनों हाथों को ऊपर ले जाएंगे इस तरह से। ठीक हो गया। हमने नाक से सांस ऐसे लेना, एक्सहेल ऐसे करना है, यानी कि इनहेल होते हुए भी एक्सहेल होते हुए दोनों साउंड आएंगे ब्रेथ ऑफ फायर की तरह। ठीक है। तो हमने इनहेल करना है, ऊपर जाते हुए, नीचे आते हुए हमने
एक्सेल करना है। अगर आपको कोई भी ब्लड प्रेशर हाई रहता है या हार्ट की प्रॉब्लम है तो आप इसको बिल्कुल स्लोली इसको आपने परफॉर्म करना है। और जो लोग बिल्कुल ठीक है, जिनको किसी किस्म का प्रॉब्लम नहीं है, वो इसको इस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं। एटलीस्ट आप इसको 20 टाइम मेरे साथ परफॉर्म करें। एंड गेट रिलैक्स। 2-3 लंबे गहरे सांस लेते हैं, शोल्डर पीछे लेके आते हैं, इनहेल करें, एक्सेल, इनहेल, एक्सेल, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। आपने बॉडी को नॉर्मलाइज़ करना है, अपनी ब्रीथिंग को नॉर्मलाइज़ करना है। बस्तिरक का प्राणायाम के और बहुत सारे जो है फ़ायदे हैं, मैंने एक अलग से एपिसोड बनाया है, आप उसको भी ज़रूर देखें। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं, आप बॉडी स्ट्रेंथ चाहते हैं, आपने क्विक बॉडी को वार्म अप करना है, तो ये भस्त्रिका प्राणायाम जो है इज़ द परफेक्ट आसन, परफेक्ट प्राणायाम टू डू। तो आप इसको ज़रूर परफॉर्म कीजिएगा और जो मैंने आपको बातें बताई हैं, जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है, उसको ज़रूर आपने फॉलो करना है। जिंजर टी बहुत इफ़ेक्टिव है, जो कलवंजी होती है उसकी टी बहुत इफ़ेक्टिव है। सिर्फ आप कुछ पानी लें, उसमें जिंजर डालें या उसमें आप जो है कलवंजी डालें। जब वो हाफ़ पानी रह जाए, फॉर एग्जांपल 2 कप हैं तो 1 कप रह जाए, तो आप उसको ले लें, उसको स्ट्रेन कर लें और आपने उसको सिप सिप करके पी लेना है, जैसे वो नीम गर्म होगा। वो भी बहुत इफ़ेक्टिव होता है आपके वायरल इन्फेक्शन में। तो आप जो है इनको ज़रूर परफॉर्म कीजिएगा, अपने फ्रेंड फैमिली से भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी अपनी हेल्थ को इम्प्रूव कर सकें। अगर आपको वीडियो को पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।